हेलो दोस्तों, नमस्कार। अशोक किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा, जो सर्दी जुकाम बुखार में खांसी में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो काढ़ा बनाने के लिए हमने लिया है तुलसी का पत्ता लिया है, काली मिर्च लिया है, लौंग लिया है, छोटी इलायची लिया है, दालचीनी हमने लिया है, अदरक लिया है हमने, और यह हरसिंगार का हमने फूल लिया है। इसे हम एक खुन्ने में खून लेंगे दोस्तों। काढ़ा पीने से हमारी जो शरीर की इम्यूनिटी होती है इसको बढ़ाता है ये, और बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब इस चीज़ को, सभी चीज़ों को हम खून लेंगे। फूल को हम नहीं, फूल को हम वैसे ही डालेंगे। तो दोस्तों हमने इसे अच्छी तरीके से, ये देखिए बिल्कुल खूनने में खून लिया है। अब इसे हम एक फ्राईदान में निकाल लेंगे और 1 से 1.5 गिलास पानी हम डालेंगे और डाल के इसे अच्छी तरीके से उबालेंगे। कि हमारा 1 गिलास पानी बचना चाहिए उबलने के बाद। अब आइए गैस जला के इसको रख देते हैं उबलने के लिए। हाँ तो दोस्तों, हमने गैस को जला दिया है और काढ़े को हमने रख दिया उबलने के लिए। अब इसमें हरसिंगार का हम फूल डाल देंगे और इसे धीमी आंच पे अच्छी तरीके से बिल्कुल पका लेंगे। और सर्दी में ये पीने में बहुत ही लाभदायक है। तो दोस्तों गैस को बिल्कुल हमने हाई कर रखा था, बिल्कुल उबलने लग गया ये देखिए। अब इसे हम गैस को बिल्कुल धीमी कर देंगे और अच्छी तरीके से हम बिल्कुल पका लेंगे इसको। तो दोस्तों काढ़ा हमारा बिल्कुल बन के तैयार है ये देखिए। अब गैस को हम बंद कर देते हैं और इसमें हम छानने के बाद शहद डालेंगे थोड़ा सा। इसका जो टेम्परेचर है बिल्कुल लो हो जाएगा, तभी डालेंगे शहद को। तो दोस्तों काढ़े को हम छान लेते हैं। इसमें शहद डाल देंगे, ज़रूरत के हिसाब से 1 चम्मच डाल देंगे इसमें। वैसे तो मिला लेंगे ये देखिए। तो दोस्तों हमारा काढ़ा बिल्कुल बन के तैयार है ये देखिए। और परिवार के साथ इस तरीके से बनाइए और परिवार के साथ मज़े लेके पीजिए दोस्तों, देखिए। और सर्दी में ये पीना बहुत ज़रूरी है और इससे सर्दी जुकाम बुखार से आप दूर रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।